देखो हम लोग फंस गया है, लैंडस्लाइड हो गया। इधर से जा रहा था तो पूरा लैंडस्लाइड हो गया। हम लोग अभी पता नहीं कितना देर फंस जाएगा अभी यहाँ पे। तो रास्ता ब्लॉक होगा, इसी रास्ते से जाना पड़ेगा ना। तो हाईवे जैसे डालर एक रास्ते से जाबा एटो फसी गयो जे आमी केला रो किबा हबो रो डर से मत डरो बे। डर के आगे हम लोग का डेस्टिनेशन है ना। केला खतरा से लैंडस्लाइड हुआ है, लेकिन बारिश भी नहीं है, फिर लैंडस्लाइड क्यों ऐसा हुआ बे? अबे एटो अल्टीमेटली लैंडस्लाइड होबे माने पिछले कोई दिन एखाने फैलाई फंस गया रे खराब से हम लोग। लैंडस्लाइड